दोस्तों आप जब भी वॉलिंग सीट लगाते हो या फिर कोई भी नल या टेप्स लगाते हो तो उसकी क्या है, आपको फिलिंग बढ़िया तरीके से कर देनी है। टाइल और पाइप उनके बीच में क्या है, ब्रास एल्बो के बीच में क्या है, अक्सर गैप रहती है। वहां से पानी हमारा क्या है, मान लो थोड़ा बहुत भी अगर लीक होता है तो वो पानी सारा टाइलों के बीच में बैठता है, जिससे हमको क्या पता नहीं चलता और कहीं पे भी हमारा पानी निकलने लग जाता है, कहीं पे भी हमारा सीपेज दीवारों में दिखने लगता है और हमको अंडरग्राउंड पता नहीं चलता कि पानी कहाँ से लीक हो रहा है। तो इसी प्रकार से क्या है, इसकी हम व्हाइट सीमेंट या काली सीमेंट से इसकी ग्राउंडिंग या फिलिंग कर देंगे तो हमारा पानी क्या है, दीवार और टाइल के बीच में नहीं बैठेगा, वो सीधा बाहर निकल जाएगा, इससे हमको पता चल जाएगा पानी यहाँ से हमारा लीक हो रहा है। और अधिक जानकारी के लिए यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लिंक बायो में है।